ये है दुनिया का सबसे भुक्कड़ जानवर जो भूख लगने पर एक मेंढक, मछली, बत्तख, कछुआ, कबूतर, कुत्ता, बिल्ली, भालू, गधा, कंगारू और यहाँ तक के इंसानों को भी खा जाए अगर इसका बस चले तो। दरअसल इस जानवर का नाम है पेलिकन, जिनकी चोंच के नीचे एक थैली होती है जिससे ये आमतौर पर तो मछलियाँ पकड़कर ही खाते हैं, लेकिन इसके अलावा ये ज्यादातर न खाने वाली चीजों में मुंह मारते रहते हैं। दरअसल इस प्रजाति के खून के अंदर एक अलग ही चुल है जिन्हें सब कुछ खाना है, भले ही उसका अंजाम मौत क्यों ना हो। जैसे ये एक भालू के बच्चे को खाने की कोशिश कर रहा है, जबकि इसे पता है कि ये भालू का बच्चा इसकी फाड़ कर रख सकता है, और फिर भी ये नहीं मानेगा और शायद अगली बार भी इससे बड़े शिकार को खाने की कोशिश करेगा। और हद तो तब हो गई जब इसने अपना मुंह खोला एक जिराफ को खाने के लिए। खैर, अगर आप नहीं चाहते कि ये जानवर इतना बड़ा मुंह खोलकर आपको खाने की कोशिश करे तो इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दो।